आप सबको फिर से मेरा ब्लॉग में स्वागत है। आज का मैच होगा लेडुम वर्सेस क्या है ब्रो? लेडुम वर्सेस तकीलारुंग बेटेरियन फाइनल मैच होगा मीरम प्लेग्राउंड में। ज़्यादा चेहरा नहीं दिखाएगा, सीधा मैच को दिखाएगा। कुछ इस तरह है हम लोग का मीरम फील्ड फुटबॉल ग्राउंड। जर्सी पर हमारे और काले और पीले रंग के जर्सी पर हमारे और इस फाइनल मैच में हमारे रेफरी रहेगा सुल्ताना और उनके साथ संयुक्त में दो रेफरी रहेगा दारुदारा एंड रीनिज़ाम। और आज के ऑफिशियल मैच रेफरी पर होंगे हमारे माजिद जामा। टॉस तकीलारुंग जीते। अभी एडवांटेज भी ज़रा तकीलारुंग का पास होगा। फिर से पूरे दर्शक आए तो मेरा प्रेसिडेंट सिर्फ नमस्कार। हमारे टूर्नामेंट का विजेता बना ये और इसी के साथ यहाँ पर दोनों टीम लगभग के साथ तैयार है। Tapi memang mainnya agak. कोई नुकसान नहीं इस बार दूसरी साइड एफसी के पक्ष में गए। एक छोटे से पास को जाइए यहाँ पर हल्का से बैक पास किया यहाँ पे कोई पोजीशन फॉरवर्ड किया सच्चा फॉरवर्ड है कंट्रोल करने में डाल रहा हल्की से यहाँ पर गए समझे के लिए और तकीलारुंग एफसी के पक्ष में गए। इस बीच यहाँ पर अटैकिंग पोजीशन साइड लाइन के बिल्कुल करीब यहाँ पर आक्रमण यहाँ पर कोशिश खिलाड़ी यहाँ पर बीच करता हुआ नंबर के पास यहाँ पर फाउल की बात की गई लेकिन यहाँ ये फर्स्ट कॉर्नर ज़्यादा हो गया। ऊपर गई कोशिश यहाँ पर और किया है इस बार 4 नंबर के जर्सी फादा तरीके से गेंद को आगे बढ़ाने की कोशिश यहाँ पर हुआ है। छूटकर यहाँ पर आक्रमण करने की कोशिश 50 नंबर के जर्सी गेंद को कंट्रोल करने में नाकाम रहा कैप्टन की हैदर अच्छी यहाँ लंबा हो के साथ तालिब सिरा बहुत सुंदर अच्छी कोशिश यहाँ पर यहाँ पर दबा रहे हैं 50 नंबर की जर्सी को साइड लाइन से बाहर करा दिया। तकीलारुंग एफसी के पक्ष में गए ये थ्रू बॉल हुआ 18 नंबर की जर्सी के पास में गए पर 7 नंबर खेल को छोड़ने वाला नहीं है गेंद कुछ छोड़ने वाला। इस बीच गेंद फिर से गए गोल लाइन से बाहर दबाव तो की बात के ऊपर जाता है जो खिलाड़ी बराबर आक्रमण करता हुआ ज़्यादा ही बुढ़ा हो गया ये लोग। नहीं इधर पूरी तो ना बा तू और भी मांगा था पर ये धीमी गति से आएगा बिल्कुल गोलकीपर के पास
कोई नुकसान नहीं, कोई दबाव नहीं। तो 6 नंबर के जर्सी के पास अभी चल बनाए रखे हैं, दबाव यहाँ पर चांस भागो ना यार। वो खाकर बना है काफी वाली अच्छी छोड़ देगा कोशिश फेवर मिला हाथों से। दूसरा सोना बॉल, ये पहला हाथ का दूसरा सोना बॉल ठाकीलाल अच्छी के पक्ष में। बार यहाँ पर सभी खिलाड़ी जर्सी नंबर 31 इस मोमेंट बेटो गोल। इस दृष्टि से 50 रुपए के काफी सारे के पास गया यहाँ पर शुरुआत में दिलाने की कोशिश 5 मिनट का ड्रिंक टाइम। विजेता होगा इस टूर्नामेंट का जो फोर्थ एडिशन है। एक शानदार मौका लिया है कैप्टन जॉनी सारों के लिए जर्सी सबसे खिला है। नॉन नंबर दिया, नॉन नंबर ब्रेक करता हुआ भूख लगता हुआ आंसू बिना खाए नहीं पहुंच पाया। इस दृष्टि से काम रखने वाला है कोई खिलाड़ी नहीं कोई नहीं कर पा रहा है यहाँ कोई बातों पर कोई दबाव नहीं। एक भी यहाँ पर कोर्ट में बैठे खूबसूरत यहाँ पर प्लेयर अच्छी यहाँ पर डिफेंसिव करता हुआ गेंद को साइड लाइन से बाहर करा दी है। मौका बना है कारखिलाड़ियों के पास में गए आपका साथी खिलाड़ी को ढूंढता हुआ यहाँ पर के पास में गए बार बार मिला है फुआ के किनारे जर्सी नंबर 4 जोसेफ फादा रात गई तो बात गई, सोच के कुछ नहीं होगा। अभी इस बार फिर से एक बार बॉल मिलने की कोशिश सत्तर नंबर द्वारा गेंद को बिल्कुल 9 नंबर की कोशिश और साइड की बॉल की गई प्लेयर कर दिया 3 नंबर की जर्सी गुलाब के पास लगे 6 नंबर की जर्सी अभी तो असली बगम के पास यहाँ पर 50
आगे बढ़ रही है 50 मीटर से शॉट शानदार पास आगे बढ़ रही है आगे मीटर से कासा पास देने की कोशिश यहां पर मसीह कोशिश है बात 9 नंबर के लिए 9 नंबर का सशक्त हुआ फिर से 6 नंबर वाला ध्यान में विकास है खिलाड़ी को ब्रेक करने की कोशिश सब रहा है शुरू किया है अब dalon में जिसका हाथ का तेल है अब तक जो रस्सी बना रहे हैं उसको शून्य पर है Nomor 22 kali na korai takila longga. Parang sarre intal lulul tuh. Op. Aho, sudah kemainan na. Rise. Ledum 1, Takila Lung 0. Corner. Corner. दूसरा हाफ का ये पहला टूर्नामेंट खेला है ताकिलाल एफसी को इस मैच को साबित करता है Maro यार. माना हुआ Yeay. Oh ya. लेट गया पूरा एक्सीडेंट हो गया वक्त बोल के बम में Wah. Oh, anmanga, alala tuh mana?
साथ कोशिश यहाँ दो खिलाड़ी दोनों टीम के खिलाड़ी अच्छी कोशिश करने वाला है आगे चलने की कोशिश सालिम तालो बाकी लग तालो के पास शानदार शॉट फाउल फाउल अभी का तो जो शिक्षाओं के खिलाफ फाउल हो गया है काफी सारू अच्छी बढ़िया शॉट रे अभी का तेरेगा तेरेगा Bitirian party kangki manam solo gula to andade H is just a number Taki lalong bolte idom gan mang itu arang lenggote goal सर के स्किल तोरा पिकअप कर गया गीला हो गया award leading batting team. The captain to stand for one to collect a check. Amount of rupees 20,000 is the trophy. Many congratulations. Who's round of applause? Runner-up team. The Percival Veteran. Many congratulations. Now our last award. That is the winner award. The first edition Veteran Football Tournament Award. The winner is the Tamil Nadu Veteran FC. Award to the CSO to kindly do the order. And captain and all the players would like to request to please come forward and collect it. There's an order, please. 30,000 with trophy. And thank you very much.